गांव सतरंगीपुर अपनी अनोखी होली के लिए मशहूर था। यहाँ हर साल रंगों की जंग नामक प्रतियोगिता होती थी, जिसमें दो टीमों के बीच रंग युद्ध होता। एक असली लड़ाई नहीं, बल्कि हंसी मस्ती और चालाकी से भरी होली की जंग। इस साल मुकाबला था गबरू गैंग बनाम भोलू ब्रिगेड। गबरू गैंग में गांव के ताकतवर लड़के थे, पहलवान बिट्टू, लंबू, जीतू और चालू पिंटू। दूसरी ओर थी भोलू ब्रिगेड, जिसमें थे भोलू, गांव का सबसे चंट लड़का, उसका छोटा भाई टिंकू और उसकी तोतली बहन पिंकी। सभी को लगा कि गबरू गैंग आराम से जीत जाएगा, लेकिन भोलू को हार मंजूर नहीं थी। उसने योजना बनाई, एक ऐसी चालाकी भरी योजना जिससे सबके होश उड़ जाएं। होली के दिन सुबह होते ही मैदान में ढोल नगाड़ों के साथ दोनों टीमें आ गई। इस तरफ रंग, पिचकारी और गुब्बारों का मेला था। भीड़ जोश में थी। गांव के प्रधान ने सीटी बजाकर मुकाबला शुरू किया। गबरू गैंग ने तुरंत हमला बोल दिया। पिंकी पर लाल रंग का गुब्बारा फेंका, लेकिन वो नीचे झुक गई और गुब्बारा जा गिरा पंडित जी पर, जो बगल से गुजर रहे थे। अरे राम, कहते हुए पंडित जी ने भागने में ही भलाई समझी। भोलू ने अपना दांव खेला। उसने अपने दोस्तों को मैदान के चारों तरफ स्पेशल गुलाल गुब्बारे छिपाकर रखवाए थे, जिसमें रंग की जगह हल्दी और बेसन था। जैसे ही गबरू गैंग ने हमला किया, भोलू ब्रिगेड ने उन्हें हल्दी बेसन से रंग दिया। बिट्टू तो चिल्ला उठा, अरे ये रंग नहीं, पकौड़े का घोल है क्या। भीड़ हंसी से लोटपोट हो गई। फिर आया दूसरा दाव। पिंकी ने अपनी तोतली आवाज़ में जीतू से कहा, भैया जी इधर देखो ना। जीतू जैसे ही उसकी तरफ मुड़ा, टिंकू ने उसके ऊपर नीली पिचकारी चला दी, जो दरअसल नीले रंग का नींबू पानी था। जीतू तो सिर पकड़कर बैठ गया, अरे ये रंग नहीं, अचार बन गया मैं। गबरू गैंग अब घबरा चुकी थी। पिंटू ने सोचा अब असली रंग से पलटवार करेगा, लेकिन भोलू की अगली चाल और ख़तरनाक थी। भोलू ने गांव के कुत्ते शेरू को रंगों से सजा दिया और उसके ऊपर एक छोटी सी पिचकारी बांध दी। शेरू जैसे ही मैदान में दौड़ा, गबरू गैंग उलझ गया। पिंटू तो भागते भागते गड्ढे में गिर पड़ा। अब मुकाबले का अंत था। गबरू गैंग पूरी तरह रंग से सराबोर हारा हुआ सा खड़ा था, और भोलू ब्रिगेड, उनके कपड़े भी रंगीन थे, लेकिन जीत की चमक आंखों में साफ थी। प्रधान जी ने माइक उठाया और बोले, इस साल की रंगों की जंग के विजेता हैं भोलू ब्रिगेड, और जीत की असली वजह उनकी चालाकी और हंसी की होली। पूरा गांव तालियां बजा रहा था। गबरू गैंग भी अब हंस रही थी। जीत हार से ज़्यादा उस दिन सबने रंगों, हंसी और दोस्ती की असली होली खेली थी। और भोलू, वो तो बोला, अगले साल के लिए नई चाल सोचनी पड़ेगी।